जी बिस्मिल्लाह, ये लिनोवो का लैपटॉप है। X250 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन किया हुआ है। ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ, चेक किया आपने। पावर वाला बटन पुश कर रहा हूँ लेकिन टर्निंग ऑन नहीं हो रहा। किसी किस्म की कोई लाइट इसकी ऑन नहीं हो रही, ठीक है। बिल्कुल ही डेड कंडीशन है। तो इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। तो उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा। तो ये बैक से इसको ओपन करके फिर इंशाल्लाह चेक करते हैं प्रॉब्लम किस एरिया में आ रही है। तो चलें स्टार्ट करते हैं, ओपन कर लेंगे इसको।